हाय गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक हाउस। सो आज है हम एक नया लैपटॉप को अपग्रेड करने जा रहे हैं जो लिनोवो में है और इसका मॉडल है लिनोवो थिंकपैड T14S और एस बिलोंग्स करता है स्लिम मॉडल से और 14 इंच स्क्रीन में है ये मॉडल। जैसा कि आप देख सकते हो इसका बॉक्स, और इसे हमें अपग्रेड करना है। ये बाय डिफ़ॉल्ट 32 GB 1 TB में आ रहा है। अभी हमें इसे हमारे कस्टमर के लिए से 1 TB 2 TB अपग्रेड करना है। तो चलिए देखते हैं बॉक्स में एज ऑलवेज क्या क्या बॉक्स में आता है इसके साथ। एंड देन ये है लैपटॉप, ये है इसके कुछ यूज़र मैनुअल्स और ये है इसका पावर कॉर्ड और अडेप्टर। अभी हम इसे साइड में रखते हैं और अभी हम इसे अपग्रेड करने के लिए इसे ओपन करते हैं। उसी के साथ मैं थोड़ा सा इसका लुक एंड फील भी आपको लोगों को शो करूँगा। जैसा कि आप देख सकते हो ये है हमारा लिनोवो थिंकपैड T14S लैपटॉप, ठीक है, 14 इंच स्क्रीन में। और यहाँ पर इसके जो पोर्ट्स है ये है एक USB एंड देन पावर, एंड इस तरफ है इसके पोर्ट्स में हेडफोन जैक, USB, HDMI केबल, देन चार्जिंग केबल। इसमें नेटवर्क पोर्ट नहीं आता है और नेटवर्क पोर्ट के लिए तुम्हें अडेप्टर्स यूज़ करने पड़ेंगे USB टू नेटवर्क। सो चलिए अब इसे हम अपग्रेड करके इसमें 2 TB अपग्रेड करते हैं। और इसकी लोकेशन है जो 1 2 3 4 5 सॉरी हाँ 5 स्क्रूज़ है इसका बैक पैनल ओपन करने के लिए, ठीक है। तो इसे हमें ओपन करके इसका बोर्ड और इसे ख़त्म कर दे इस काम को। ये हमने हमारे इसका बैक पैनल ओपन कर दिया। अब जैसा कि आप इसका बोर्ड देख सकते हो, सो इसमें देखिए आपको इसका जो मेमोरी चैनल है वो आपको शो नहीं करेगा। तो इट्स मीन्स हम इसमें मेमोरी को अपग्रेड नहीं कर सकते। ये ऑन बोर्ड आता है जो मदरबोर्ड के नीचे की तरफ होता है, तो ये हमारे उसमें पॉसिबल नहीं है अपग्रेड करना। सो इसमें सिर्फ ऐसे स्टोरेज ही हम अपग्रेड कर सकते हैं और स्टोरेज अपग्रेड करने के लिए हमें ये पैनल ओपन करना पड़ेगा। सो अगर इसमें 16 GB अगर आता है बाय डिफ़ॉल्ट आपके सप्लायर या डिस्ट्रीब्यूटर के एंड से, सो आप वहाँ तक का ही इसे अपग्रेड कर सकते हो। अब हमने हमने अभी इसकी 512 SSD रिमूव कर दी, ठीक है। अब हम इसकी जगह पे हमारे क्लाइंट के लिए क्रूशल की 2 TB की SSD अपग्रेड करने वाले हैं। बहुत से जो लैपटॉप्स होते हैं उसमें मेमोरी ऑन बोर्ड आती है, तो उसमें हम उसमें अपग्रेड का कुछ ऑप्शन नहीं होता रैम का। जैसा 16 GB है तो 16 GB तक का ही हम हमारे क्लाइंट को दे सकते हैं। अब ये हमने SSD को उसकी जगह पे
प्रेस किया प्रॉपर, ठीक है। ये हमारी क्रूशल की SSD प्लेस हो गई। अब ये हमने इसका जो हीट सिंक है ये तो मेरा फर्स्ट टाइम था T14S को अपग्रेड करने का। मुझे लगा नहीं इतना इजी होगा, क्योंकि कभी कभी कोई जो हाई एंड कंज्यूमर लैपटॉप्स होते इनका अपग्रेडेशन थोड़ा टफ होता है और रिस्क भी होता है, बैक पैनल का कुछ इशू ना हो जाए। बट इसमें कुछ भी नहीं हुआ, नॉर्मल तरीके से इसका भी अपग्रेड हो गया। अब हम इसे हमेशा ये जो फिट करने के बाद एक बार अपने तरफ से चेक कर लेना कि कुछ कहीं पे गैप तो नहीं है। देखिए जैसा कि थोड़ा गैप था, तो एक बार अपने एंड से इसे क्रॉस चेक कर लेना। इसे मैं आपको ओपन करके शो करता हूँ कि इसका लुक एंड फील है ये कैसा है। नॉर्मली है, स्क्रीन है 14 इंच, और ये इसका कीपैड है, ठीक है। अब इसी के बाद हम इसे वीडियो को पैक करते हैं, ठीक है। गुड बाय, टेक